रियलमी के फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है। क्या आप भी जानना चाहते हैं रियलमी के फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है या हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम रियलमी मोबाइल? तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। जो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा आप वो स्टेप फॉलो करेंगे और आपके रियलमी के स्मार्टफोन में, चाहे कोई भी रियलमी का स्मार्टफोन हो, उसमें आपकी जो साउंड प्रॉब्लम है वो आप आसानी से सही कर लेंगे। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना है, क्योंकि जब भी मैं यहाँ पे इस तरह की वीडियो पब्लिश करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में चला जाना चाहिए। तो चलिए चलते हैं, बताते हैं। देखो, सबसे पहले आपको ये चेक करना है वॉल्यूम वाले अप और डाउन वाले बटन से कि ये आप वॉल्यूम वाला आपका फुल है कि नहीं है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से 2 डॉट्स मिलेंगे। यहाँ ये 3 ऑप्शन आप इसी तरीके से ऑन कर लीजिए। ठीक है, फुल कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, आप मोबाइल की सेटिंग के अंदर आएंगे। तो मोबाइल की सेटिंग के अंदर आएंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डिस्प्ले ऑफ ब्राइटनेस साउंड स्टेटस टेस्ट के बीच में साउंड वाइब्रेशन। इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये तीनों ऑप्शन आपके इस तरीके से बंद हो सकते हैं, तो इन्हें आप इस तरीके से ऑन कर लीजिए। ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से तीनों ऑन हो जाएंगे। और यहाँ पे आपको एक चीज़ और देख लेनी है, वाइब्रेट ऑन रिंग। ये आपका बंद तो नहीं है, इसे आप ऑन कर लीजिए। ठीक है, और यहाँ पे आपकी जो रिंग है वो यहाँ पे सिलेक्ट है कि नहीं है। ठीक है, ये आप देख लेने का, सबसे पहले आप ये देख लीजिए। ठीक है, उसके बाद वॉल्यूम बटन फिक्स इस तरीके से मीडिया वाला है कि नहीं है कि आपको देख लेना है। ठीक है, उसके बाद डू नॉट डिस्टर्ब तो नहीं लग गया है, ये भी कभी कभी लग जाता है, तब भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। ठीक है, अब आप यहाँ देख सकते हैं रिंगटोन आपकी थोड़ा तेज साउंड वाली यहाँ पे सिलेक्ट होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं साउंड, ये आप देख पा रहे हैं। ठीक है, ये नोटिफिकेशन साउंड भी आपको देख लेना है। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं नोटिफिकेशन फीड ऑल फुल स्क्रीन, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ऑन कर लीजिए इसे। यहाँ पे और भी आपको कुछ भी नहीं करना है। ठीक है, और यहाँ से आप बाहर निकल आइए, आपकी साउंड की प्रॉब्लम सही हो जाएगी, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। ठीक है, अगर आप जब भी आप कोई मीडिया यूज़ करते हैं जैसे यूट्यूब वगैरह, तब साउंड कम आ रहा है तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी और उसे आप यूज़ कीजिए, जैसे कि मैं भी आपको बताता हूँ। तो प्ले स्टोर के यहाँ सर्च बार में आएंगे, यहाँ पे आप लिखेंगे वॉल्यूम, इस तरीके से लिखेंगे वॉल्यूम, यहाँ पे लिख देता हूँ वॉल्यूम, वॉल्यूम इस तरीके से लिखेंगे वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है, वॉल्यूम बूस्टर लिखेंगे इस तरीके से। और ये आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन केवल 2.5-3 MB की है, इसे आप यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, इससे भी आपकी वॉइस काफ़ी हद तक इंक्रीज़ होती है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके रिव्यू भी काफ़ी अच्छे हैं, सच ए ग्रेट ऐप। ठीक है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा ऐप है, इसे हम भी यूज़ करते थे बहुत पहले, जो हमारा पुराना स्मार्टफोन था उसमें। ठीक है, तो इसी तरीके से दोस्तों आप भी अपनी साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं रियलमी के स्मार्टफोन में। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद।